आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ घर में नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ किस तरह से कफ सिरप यानी खांसी का शरबत, लॉजेंजेस और जोशांदा बनाती हूँ मैं। कीप वॉचिंग। Believe in yourself. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गज़ल एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आपके साथ जो है मैं शेयर करने जा रही हूँ घर में हम नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ किस तरह से कफ सिरप बना सकते हैं, लॉजेंजेस बना सकते हैं यानी खांसी का शरबत, और लॉजेंजेस जिसे थ्रोट कैंडीज़ भी कहा जाता है क्योंकि वो गले को बहुत रिलीफ देती है, और साथ ही घर में बना हुआ नेचुरल हर्ब्स के साथ जोशांदा बहुत ही इफ़ेक्टिव। ये सारी चीज़ें मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ कि जब मैं रात को सो रही थी तो मुझे लगा कि सर्दी का हमला हो गया मुझ पे, और नाक पूरी बंद और पूरा जो ब्लॉक हो जाता है ना, बहुत ही बुरी फीलिंग आती है, एक ज़ुकाम और खांसी, और उसके साथ जब आपको पता चल जाता है कि कुछ होने वाला है आपकी बॉडी के साथ। लेकिन क्योंकि मैं बहुत डरती मतलब कि घबराती हूँ दवाएं वाएँ लेते हुए ज़्यादा, तो मैं कोशिश करती हूँ कि घर में नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ कुदरत की इतनी अच्छी चीज़ें बनाई हुई जिनका इतना फ़ायदा होता है उनको मैं इस्तेमाल करूँ। तो हमेशा अपने घर में खुद ही कफ सिरप बनाती हूँ, लॉजेंजेस और जोशांदा बनाकर, वो मैं अपने बच्चे को भी हमेशा मैंने वही दिया है, और हस्बैंड भी मेरे वही ज़्यादा चीज़ें पसंद करते हैं। लेकिन अगर खुदा ना खासा तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है तो फिर हम डॉक्टर के पास ज़रूर जाते हैं, और जाना भी चाहिए। लेकिन जब छोटी मोटी ऐसी प्रॉब्लम्स होती है ना, उसमें फ़ौरन से हम डॉक्टर के पास जाते हैं, और बल्कि बहुत सारे लोग तो इंसिस्ट कर रहे होते हैं कि नहीं हमें एंटीबायोटिक्स दें, और छोटी छोटी एज में जो है बच्चों को एंटीबायोटिक्स खिलाई जाती हैं। तो मेरा ख्याल है कि उससे ये होता है कि एंटीबायोटिक मैं आप ज़रूर बताना चाहूँगी एंटीबायोटिक्स कि एक ऐसी फोर्स दवाओं के ज़रिए हमारी बॉडी में डाली जाती है जो हमारे बुरे जरासीम को मारती है, वो बीमारी के जरासीम को ख़त्म कर देती है। लेकिन वो एंटीबायोटिक्स एक ऐसी फोर्स है जिसके समझ लें कि आँखों पे एक पट्टी बंधी हुई होती है, वो बिल्कुल अंधाधुन वो हमला करते हैं हमारे बॉडी के अंदर बुरे बैक्टीरियाज पर भी, और इसके साथ साथ अच्छे बैक्टीरियाज भी बहुत सारे हमारे मर जाते हैं जो हमारी बॉडी की हिफाजत करते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, ओवर द टाइम जब हम एंटीबायोटिक्स और ये चीज़ें ज़्यादा लेते रहते हैं तो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम, जो हिफाजती हमारा एक सिस्टम है अंदर का, वो बहुत कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि हमारे अच्छे सेल्स और हिफाजती सेल्स भी हमारे उस एंटीबायोटिक्स की वजह से मर जाते हैं। तो फिर और एक नुकसान और होता है कि जब एंटीबायोटिक्स की हमें आदत हो जाती है हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग किस्म की मेडिसिन की, तो फिर जो घर की दवाएं हैं, घर की रेमेडीज़ हैं, नेचुरल चीज़ें हैं, उनका असर कम होता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को भी बचपन से ही खुद भी अपनी बॉडी को आदत डालनी चाहिए हमें नेचुरल चीज़ों से इलाज, और घर की जो होम रेमेडीज़ हैं उन पर ज़्यादा उनको इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इनका साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता। लेकिन अगर आपकी कंट्रोल से समटाइम्स ये होता है ना, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब होती है, कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जिनके लिए एंटीबायोटिक्स बहुत ज़रूरी होती है, तो वो लेनी चाहिए ज़रूर। बहरहाल छोटी मोटी चीज़ों के लिए ज़रूर घर की चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहिए। तो मैंने जब रात से ही मैं उठी फ़ौरन से मैंने अपना कफ सिरप बनाया, वो पिया, मैंने जोशांदा बनाकर पिया, मैंने लॉजेंजेस खाई। आप यकीन करें सुबह मेरी तबीयत इतनी अच्छी हो गई कि मेरे अंदर इतनी एनर्जी आ गई कि मैं आराम से आपके साथ अब हूँ, इस वक्त वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, क्योंकि वरना मुझे नहीं लग रहा था कि अगर मैं वो सब कुछ नहीं करती तो सुबह यकीनन बहुत बीमार हो चुकी होती। अभी भी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो रिकवर कर रही हूँ मैं, लेकिन बहुत फ़ायदा हुआ। तो मैंने सोचा जब मुझे ये फ़ायदा हुआ इन सारी चीज़ों का, तो क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूँ, ताकि आप भी ये चीज़ें लें, अपने बच्चों को भी दें घर की मेडिसिन। तो अब शुरू करते हैं। ज़्यादा मैं आपका वो नहीं, क्योंकि मैं इन चीज़ों पर जब बोलने जाऊँगी ना तो मैं इन नेचुरल चीज़ों की इतनी बड़ी फ़ैन हूँ कि मैं घंटों बोल लूँ। बहरहाल सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कफ सिरप। कफ सिरप कैसे बनेगा ये ज़रा देख लीजिए, यानी खांसी का शरबत। कफ सिरप बनाने के लिए जिंजर यानी अदरक चाहिए होगी। ये है ऑर्गेनिक जिंजर। अगर आपको ये मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, अगर नहीं तो ये जिंजर बहुत इजीली अवेलेबल होती है, यानी ये अदरक आपको आराम से मिल जाएगी। इसका छोटा सा 2 इंच का टुकड़ा ले लीजिएगा या 3 इंच का। और ये है प्योर ऑर्गेनिक हनी यानी शहद। ये लौंग है यानी क्लोव्स, ये तकरीबन 4 ले लीजिएगा आप, काफ़ी रहेंगे। इसके अलावा थोड़ा सा हमें पानी चाहिए होगा, तकरीबन 4 टेबलस्पून्स के करीब। अब आप अदरक यानी जिंजर को छील लीजिए और इसके इस तरह से कद्दूकश कर लीजिए, और इसका जूस आराम से किसी भी छन्नी में डालकर निकाल लीजिए। तकरीबन 2 टेबलस्पून्स अदरक का जूस बन जाएगा। और ये 4 टेबलस्पून मैं पानी डाल रही हूँ इस सॉस पैन में। उसमें मैं लौंग डालकर मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया। हल्की आंच पर बॉईल कीजिएगा। जब ये 1 चम्मच बच जाए तो फिर आप इसे अदरक के जूस में शामिल कर लीजिए। और 2 टीस्पून ऑर्गेनिक प्योर ऑर्गेनिक हनी मैं इसमें ऐड करूँगी।
अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अच्छा, अब इस कफ सिरप को इस बॉटल में मैंने डाल के रख दिया। आप कोई सी भी बॉटल आपके पास खाली हो, साफ़ सुथरी धुली हुई, और उसको ड्राई कर दीजिएगा, यानी उसे पानी वानी ना हो। उसमें आप डाल के आराम से फ्रिज में भी रख सकते हैं इसे। लेकिन जब आप खुद पिएँ या बच्चों को पिलाएं तो थोड़ी देर पहले बाहर रूम टेम्परेचर पर रख लीजिएगा, ताकि थोड़ा सा ठंड इसकी ना रहे इसमें पीने में। और इसको आप 1 टेबल स्पून दिन में 3 दफ़ा जो है वो भर के आप पी सकते हैं। बच्चे हैं तो उनको आप 1 टीस्पून पिला दें, छोटे बच्चे हैं तो उनको ½ टीस्पून पिला दें अपने हिसाब से। लेकिन ये ऐसी चीज़ है कि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव तो है ही, लेकिन नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, तो उसमें जो है वो इनको आपको ज़्यादा कोई नुकसान तो साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह नहीं है इन चीज़ों के, तो आप बहुत सेफ़ है, आप आराम से पी सकते हैं इसे। तो इसको ज़रूर पीजिए, बनाइए, और आप जल्दी से देखिए कि मैं जोशांदा कैसे बना रही हूँ घर में। जोशांदा बनाने के लिए एक लेमन का आप स्लाइस ले लीजिए। छिलका लेकिन ज़रूर होना चाहिए, इस लेमन की पील उसके साथ होनी चाहिए। इसके अलावा थोड़ी सी दालचीनी लेंगे हम, सिनेमन, इतनी काफ़ी है। इसके अलावा काली मिर्च, ब्लैक पेपरकॉर्न, ये आप तकरीबन 10 के करीब ले लीजिएगा। और ये है लौंग यानी क्लॉव्स, ये भी तकरीबन 6 से 8 के करीब। और ये 1-2 इंच का टुकड़ा आप अदरक का ले लीजिएगा। और थोड़ी सी हम हनी लेंगे आखिर में जोशांदे में मिक्स करने के लिए। और इसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है इसका, पान का पत्ता। अगर आपको ये इजीली अवेलेबल हो तो आप इसमें डालिएगा, अगर नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसका 1/4 पान का पत्ता, आप इसमें आधा पान का पत्ता भी डाल सकते हैं अगर आप इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहें तो, इतना काफ़ी है वरना। अब किसी सॉस पैन में आप 2 जग के करीब पानी डाल लीजिए और इसे बॉईल करने के लिए रख लीजिए। जब ये बॉइलिंग पॉइंट पर आ जाए, पानी बॉईल होने लगे, तो इसके अंदर आप दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और अदरक का टुकड़ा, लीमू का स्लाइस और पान का पत्ता डालकर इसे हल्की आंच पर बॉईल होने दीजिए। ये जब रिड्यूस होके यानी कम होकर 1 जग के करीब बच जाए तो इसका मतलब है आपका जोशांदा तैयार है। फिर आप इसे छान कर किसी जग में रख लीजिए। और तकरीबन इसके 4 कप्स बनते हैं, तो आप वक्फे से जब आप खाना खा लें उसके बाद आप आराम से 1 कप इसको गर्म करके 1 कप में निकालें और मज़े से इसको पीजिए। और इतना इफ़ेक्टिव जोशांदा है कि आपका जो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के जो सिम्टम्स हैं फ़ौरन से आपको वो कम होते हुए नज़र आएंगे, वो कंट्रोल में आ जाएगा आपके। और अब देखिए कि जो थ्रोट कैंडीज़ हैं, जिसे लॉजेंजेस कहा जाता है, कि वो जो बच्चों को भी आप दे सकते हैं, खाते रहें वो, और बहुत आराम मिलता है उससे। तो देखिए वो कैसे बनेंगी। अब लॉजेंजेस बनाने के लिए 4 टेबलस्पून मैंने ऑर्गेनिक ये चीनी, देखिए ब्राउन शुगर ये ली है। 1 टीस्पून मैंने इसमें हनी ली है। 1 टेबलस्पून लेमन जूस यानी नींबू का रस। और ये सिनेमन पाउडर है, दालचीनी, ये दालचीनी को मैंने पीस लिया है और इसका तकरीबन 1/4 चम्मच हम ये यूज़ करेंगे। और इसके अलावा अदरक, आप ऑर्गेनिक अदरक भी यूज़ कर सकते हैं, और ये अदरक भी आप जो इजीली अवेलेबल होती है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब चीनी के अंदर मैंने नींबू का रस और हनी डालकर उसको अच्छी तरह से मैं हल्की आंच पर पका रही हूँ। और इसके साथ मैंने 4 टेबलस्पून अदरक का जूस और 1/4 टीस्पून सिनेमन पाउडर यानी दालचीनी पाउडर मैंने मिक्स कर लिया है। उसको बहुत हल्की आंच पे हम पकाएंगे। इसका सही आंच पर पकाना बहुत ज़रूरी है, वरना ये जल जाएगा। और इसलिए भी ज़रूरी है कि ये अच्छी तरह से कैंडीज़ बननी चाहिए, वरना अगर इसको सही तरह से आपने नहीं पकाया, गाढ़ा नहीं किया हल्की आंच पर, तो ये कैंडीज़ आपस में चिपक जाएंगी फिर। और जब ये अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाए तो फिर आप इसे किसी प्लेट में डालकर एक छोटा सा ड्रॉप, देखिए ये फ़ौरन से ड्राई हो जाए, इसका मतलब है कि आपकी कैंडी अब तैयार है। और इससे बटर पेपर पर आप छोटी छोटी इस तरह से कैंडीज़ बना लीजिए। और ये इस तरह से थिक हो जाता है रेशन की शक्ल में, और ये फ़ौरन से ड्राई भी हो जाता है। इसको 2 घंटे आप छोड़ दीजिए, इस तरह से ये ड्राई हो जाएगा। अब आप ये देख रहे हैं ये सारी ड्राई हो चुकी हैं, लेकिन आप इसको जार में कैसे रखेंगे, कंटेनर में किस तरह से रखेंगे कि आपस में चिपक ना जाएं, तो देखिए मैं इसके लिए क्या कर रही हूँ। इसके लिए मैंने 1 टीस्पून मैदा यानी ऑल पर्पस फ्लावर और 1 टीस्पून कॉर्न स्टार्च लिया है। इसमें मैं ऐड करूंगी आधी टीस्पून ड्राई जिंजर पाउडर और आधी टीस्पून सिनेमन पाउडर यानी दालचीनी का पाउडर। इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है और इन कैंडीज़ के ऊपर आप अच्छी तरह से छिड़क दीजिए इसको, और पूरी तरह से ये कोट हो जानी चाहिए। और इसको एयर टाइट जार में रखिएगा। जब आपको ज़रा गले में खराश महसूस हो, कुछ खिचखिच हो,
तो आप एक टैबलेट ले लें और इसे खा लीजिए, गले को बहुत रिलीफ मिलेगा। तो ये कफ सिरप ज़रूर लेना है, जो शांदा पीना है, और साथ ही साथ आपको ये लॉजेंजेस खानी है। और इसके अलावा कुछ प्रिकॉशंस और हैं कि आपको स्टीम ज़रूर देनी है दिन में, आइडियली 3 दफ़ा अगर दे सकें। देगचे में भी आप पानी गर्म करके दे सकते हैं, उसमें एक यूकलिप्टस ऑयल का एक ड्रॉप डाल दीजिए तो बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन देगचे में क्योंकि वो थोड़ी सी बॉदरेशन होती है, पानी गिरने का ख़तरा होता है, गर्म पानी होता है, ख़तरनाक तरीके से देगचा हम उठाते हैं, तो एक छोटा सा स्टीमर अगर हो सके तो वो ज़रूर अपने घर में रखें, बहुत फ़ायदा होता है। क्योंकि ये स्टीमर नॉर्मली मैं इसका जो बड़ा अटैचमेंट है वो मैं फेशियल के लिए यूज़ करती हूँ, लेकिन इसका छोटा ही अटैचमेंट बहुत ज़बरदस्त है, तो डायरेक्ट नाक पे उसमें जाती है इस तरह से स्टीम। तो मैं अक्सर स्टीम भी लेती हूँ, तो बहुत फ़ायदा होता है। रात को सोने से पहले ज़रूर स्टीम लें। इसका जो पानी है इसमें भी एक यूकलिप्टस ऑयल का आप ड्रॉप डाल दीजिए तो बहुत फ़ायदा होता है। और बाय द वे इस स्टीमर का लिंक मैं शेयर कर दूँगी अपनी डिस्क्रिप्शन में। तो ये सब चीज़ें करनी है आपको, साथ साथ पानी का इंटेक बढ़ाना है, क्योंकि बॉडी डिहाइड्रेटेड हो जाती है जब ज़ुकाम खांसी इस तरह से फीलिंग आती है, तो नाक बहती रहती है। और नींद पूरी करनी है अपनी। और वैसलीन के अंदर एक दफ़ा मैंने आपके साथ शेयर किया था वीडियो में कि वैसलीन में भी आप यूकलिप्टस ऑयल के 2-3 ड्रॉप्स डाल दें, और बच्चों को अगर चेस्ट पे मसाज करें तो बच्चों की नाक बहुत इजीली खुल जाती है। नाक के आसपास भी आप लगाएं तो नाक खुल जाती है। तो ये चीज़ें आप करते रहें, और कोई शक नहीं कि आपको किसी भी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप यकीन करें, मैं कभी मुझे इस तरह की कोई कोल्ड, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम होता है, मैं दवाएँ बिल्कुल नहीं लेती हूँ। मैं वैसे ही दवाओं से घबराने वाली इंसान हूँ, तो इन्हीं चीज़ों पे मैं ज़्यादा मेरा ट्रस्ट होता है और मुझे अच्छी लगती हैं, सूट करती हैं। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। ठंड का मौसम है, गर्म कपड़े पहनना है, ठंड ना लगे, कोई बीमार ना हो। और मुझे साथ साथ गज़ल सिद्दीक़ ऑफिशियल इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कीजिएगा। मैं भी एक आध दिन में इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी, और फिर किसी ज़बरदस्त वीडियो के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जो राउंड सर्कल में आपको मेरा फेस नज़र आ रहा है इसे भी क्लिक कर सकते हैं। और बॉक्स वाली वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी।